Guys, have you ever seen a pig is snoring? This is the pig. Always keep snoring, huh? ये ऐसा पहला सुअर है जो खराटे लेता रहता है हमेशा। रीज़न ये है कि इसका जो एक साइड का नाक का जो छेद है वो काफ़ी छोटे है, इसलिए ये हमेशा स्नोरिंग करता है। मतलब दिन हो या नाइट हो, ऐसा लगता है जैसे कोई आदमी सो रहा हो। सुन लीजिए। तो सुन लिया होगा आपने। थैंक यू फॉर द वीडियो।